आज हम अनबॉक्स कर रहे हैं 3 फेज फोटो इलेक्ट्रिक रोटरी इनकोडर, एक छोटी सी डिवाइस जो मोशन को डाटा में कन्वर्ट करती है। हर इंडस्ट्रियल प्रोजेक्ट के लिए एक स्मार्ट सेंसर सॉल्यूशन। ये 5 से 24 वोल्ट तक स्मूथली ऑपरेट करता है और इंडस्ट्रियल ग्रेड मेटल हाउसिंग के साथ लॉन्ग लाइफ देता है। वायरिंग भी सिंपल है, रेड VCC के लिए, ब्लैक ग्राउंड, ग्रीन A, व्हाइट B और येलो Z सिग्नल के लिए। 3 फेज फोटो इलेक्ट्रिक रोटरी इनकोडर, रिलायबिलिटी और स्मूथ कंट्रोल एक साथ। ऑर्डर करें अभी सिर्फ Burk.pk पर।